हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल मेडिसिन न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में, जिसका नाम है मेगा सीवी सिरप। मेगा सीवी सिरप एरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। यह बहुत फेमस मेडिसिन है अपने गुणों के कारण। आइए बात करते हैं मेगा सीवी सिरप के होने वाले यूजेस, बेनिफिट, कॉम्पोजिशन, साइड इफ़ेक्ट और प्राइस की पूरी जानकारी। सबसे पहले बात करेंगे मेगा सीवी सिरप के होने वाले बेनिफिट के बारे में। तो जैसा कि इसके ऊपर मेंशन है, ये एक बेबी सिरप है, यानी कि बच्चों को दिए जाने वाला मेडिसिन है। बहुत सारे बच्चों में कोल्ड इन्फेक्शन, चेस्ट इन्फेक्शन, गले में खराश, कफ, बलगम होना, चेस्ट में जकड़न होना, फीवर, इन्फेक्शन होना, ये सारी समस्याएं रहती हैं। बदलते मौसम में अक्सर ये सारी समस्याएं बच्चों को घेर लेती हैं। वहाँ पर आप लोग इन सारी समस्याओं के लिए इस मेडिसिन का, इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है जो कि बच्चों में होने वाले हर तरह के इन्फेक्शन को बहुत ही जल्दी ख़त्म करती है और बहुत ही जल्दी बेबी को रिलीफ दिलाती है बॉडी में होने वाले इन्फेक्शन से। दोस्तों, ये बहुत ही फेमस मेडिसिन है अपने गुणों के कारण। आइए बात करते हैं अब इसकी कंपनी के बारे में। तो एरिस्टो फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड का ये बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। अब हम बात करेंगे इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें एमोक्सिसिलिन 3 हाइड्रेट पड़ा हुआ है 200 मिलीग्राम में, पोटाशियम क्लेविनेट के साथ। क्लेविनेटिक एसिड पड़ा हुआ है 28.5 मिलीग्राम में। ये दोनों बहुत ही बेहतरीन कंपोनेंट हैं जो आपस में मिलकर हर तरह के इन्फेक्शन को ख़त्म करते हैं हमेशा हमेशा के लिए। आइए बात करते हैं अब इसके प्राइस के बारे में। तो 59 रुपीज़ और 47 पैसा में आपको ये मेडिसिन, ये सिरप कहीं से भी मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे परचेज कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। डिस्टिल वाटर के साथ आपको ये सिरप मिल जाता है। अब हम बात करेंगे इसके एक्सपायरी के बारे में। तो लगभग 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। आइए दोस्तों, बात करते हैं इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो मेगा सीवी सिरप का इस्तेमाल आप बच्चे के वेट के हिसाब से, बच्चे की एज के हिसाब से उसको दे सकते हैं, या फिर डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं। डॉक्टर आपको उसकी वेट के हिसाब से प्रेस्क्राइब करेंगे, बताएंगे। उसके बाद आप बच्चे को इसे दिन में 1 से 2 बार दे सकते हैं। अब हम बात करेंगे इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो अगर आप लोग इस मेडिसिन का, इस सिरप का बहुत ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं, बच्चे के लिए यूज़ करते हैं, तो बच्चे को डायरिया होना, एसिडिटी होना, नोशिया, ये सारी समस्याएं आ सकती हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद।